वो दवाई उठा लो। कौन सी दवाई ली आपने? ये खांसी की वाली गोलियां की भी ले रहे हैं। अच्छा, ये खांसी की दवाई पहले आपने इस्तेमाल करी है? तीसरी बार ले जा रहे क्या नाम है इस दवाई का? हैं। ब्रों दिखाओ, आगे करके दिखाओ। ब्रोंकोडील इधर दिखाओ आगे करके। ब्रोंकोडिल सिरप। ये किस चीज़ के लिए है? खांसी के लिए। खांसी के लिए। तो आपको इससे कुछ आराम मिला? ये खांसी जड़ से सही कर दी। अच्छा, इससे पहले जो है आपने कोई और दवाइयों का इस्तेमाल भी करता? काफ़ी एंटीबायोटिक इस्तेमाल करी है, हाँ। लेकिन उनसे आराम नहीं हुआ। कितने समय से परेशान थे? ये समझो कि 5-6 साल में लग रहा है। हमारा बच्चा उस जन्म से ही उसको ऐसा खांसी थी। अच्छा, हाँ जी, लेकिन इसके बाद से उसको आराम पड़ा? बिल्कुल। कितनी दवाई से आराम पड़ गया था? बस एक बड़ी शीशी ले गया था मैं, और वो 8 पुड़िया। हाँ। और दोनों बच्चों की ठीक होगी थी। एक छोटा बच्चा था, उसकी भी ठीक होगी। एक शीशी और 8 पुड़िया से दोनों बच्चों की ठीक होगी? दोनों बच्चों की। तो दूसरे लोगों के लिए आप कुछ कहना चाहोगे? हाँ जी बिल्कुल। हम तो जो खांसी का हमें मरीज दिखता है, बच्चा हो या बड़ा हो, हाँ। उसको हम बोलते भाई ये खांसी की दवा आप इस्तेमाल करें, आप ठीक हो जाएंगे। धन्यवाद।